मौसम बदलते ही सबसे पहले असर पड़ता है हमारी सांस और गले पर, है ना? छींक, खांसी, गला बैठ जाना और फिर सीधा एलोपैथिक मेडिसिन। लेकिन क्या आप जानते हैं, आयुर्वेद ने इसका एक सिंपल और इफेक्टिव सॉल्यूशन है, सितोप्लादी चूर्ण। बस आधा चम्मच सितोप्लादी चूर्ण लीजिए, उसे 1 चम्मच शहद के साथ अच्छे से मिलाइए और दिन में 2 बार, सुबह और शाम लीजिए। ये न सिर्फ खांसी, जुकाम और गले की खराश में राहत देता है, बल्कि इम्यूनिटी को भी नेचुरली स्ट्रॉन्ग बनाता है। और सबसे अच्छी बात, कोई साइड इफेक्ट नहीं, बस प्योर आयुर्वेदिक रिलीफ। तो इस मौसम में एलोपैथिक दवा नहीं, आयुर्वेदिक सितोप्लादी चूर्ण से पाएं नेचुरल आराम और सेहत। वीडियो पसंद आए तो शेयर कीजिए ताकि और लोग भी हेल्दी रहें।